The word is composed of, the term is composed of two parts, gyro and compass. First, the compass. Compass, you are all know that is a device which gives us direction, which tells us in which direction we are going. Suppose you are standing on the gate of your house and you are just going out. Which side is the gate? Is it behind? Gate se bahar ja rahe ho to piche hoga na? Gate se nikal rahe ho to gate piche hoge tabhi na bahar gaye. Yes sir. To bahar aap ja rahe ho isliye ki gate aapke piche hai. Agar gate aapke samne hota aur chal rahe hote to kahan ja rahe hote? Andar. Andar ja rahe ho. That means to know the direction, you have to have a reference. Yahan humne gate ka reference le liya. Ki gate agar mere piche hai, to main bahar ja raha hoon. Agar gate mere samne hai, to main gate ke bhitar ja raha hoon. Waise hi left right bhi kar sakte hain. But samandar mein hamare paas koi gate to hoti nahi, jise hum pata kar sake ki hum gate ki taraf ja rahe hain ya nahi. To hame ek gate chahiye. Out at sea also, we require a gate, so to say, a reference point. जिससे मैं उसको पता चले कि मैं उस reference point, उस gate की तरफ जा रहा हूँ, या उससे opposite जा रहा हूँ, या उससे east west जा रहा हूँ. तो इसके लिए जो earth का study है हमारा, जिस पे हमने समझा आज तक navigation में पढ़ा होगा, that earth is rotating about an axis. The top axis, as we see it from the equator, the top axis is north, known as North Pole. The bottom axis is South Pole. So this north becomes our reference point. We measure the direction with respect to that north. If the north is here, if I go in this direction, I am going north. If I go here, going at 30 degrees from north, 90 degrees from north, 180 degrees, and so on. So we are all aware of the fact. About North Pole or true north? True north and North Pole. How do you differentiate? Sir, एक तो होता है true north और एक होता है normal वाला जो north होता है जो हम navigation में use. Sir, magnetic north. Yes. तो हम लोग axis की बात कर रहे हैं जहाँ पे घूम रहा है जो earth is rotating about a fixed point. Has it got to do? अभी हमने magnetism का कुछ भी discuss किया क्या इसमें? कि अर्थ घूम रही है एक एक्सिस पे. Yes, इसमें कुछ मैग्नेटिज्म बात किया हमने? नहीं सर. थैंक यू. तो इट इज दैट फिजिकल एक्सिस अराउंड व्हिच द अर्थ इज रोटेटिंग, दैट मींस इट इज ट्रू नॉर्थ वी आर टॉकिंग. मैग्नेटिज्म जब पढ़ेंगे तो हमें समझ में आएगा, विल नो अबाउट इट, कि जहां पे अर्थ घूम रही है मैग्नेटिक नॉर्थ उससे अलग हो सकता है. डिटेल में पढ़ेंगे हम मैग्नेटिक. So right now we are talking about geographical north or so to say true north. क्यों? क्योंकि अर्थ उसी true north के ऊपर घूम रही है, उसी axis पे घूम रही है. Now this is the pole. This is the north pole. This is the south pole. Earth is rotating like this about this pole. So this is the true north. It may be possible that the magnetic north is here, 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 कहीं पे भी हो सकता है, वो हम बाद में discuss करेंगे. Right now, इस point के around घूम रहा है. So ये जो point है जो कि हिल नहीं रहा, सिर्फ अपनी जगह पे है, that is the north pole, and this one is the south pole. If you take a look like this from one full view, this is the true north, this is the true south. Now the direction is measured in
a circle, I can go in any direction. I can go in any direction. So this is our reference point, a line joining the two axes. यहाँ से एक line जा रही है, imaginary line, है नहीं? हमने इसको इस तरीके से slice, जैसे orange को slice करते हैं, तो एक piece निकलता है, तो वैसे ही यहाँ से यहाँ एक line जा रही है, जिसको हम क्या बोलते हैं, किस नाम से जानते हैं? Meridian sir. Meridian. So there is this imaginary line. और उस लाइन के रेफरेंस में हम डायरेक्शन मेजर करते हैं इन अ सर्कल. द सर्कल इज डिवाइडेड इन 360 डिग्रीज, जीरो स्टार्टिंग एट जीरो, 90 डिग्री, 180 डिग्रीज, 270 डिग्रीज एंड देन 360 डिग्री और जीरो डिग्री अगेन. सॉरी. सो डायरेक्शन इज मेजर्ड इन डिग्रीज इन अ सर्कल ऑफ 360 डिग्रीज. We had talked about, just discussed that there is a gate, जिसके reference में हम घर से चलते हुए अपना देखते हैं कि घर से दूर जा रहे हैं नजदीक जा रहे हैं. तो यहाँ पे हमारा गेट जो है वो ये direction. अगर हम इस north pole की तरफ जा रहे हैं तो हम गेट की तरफ जा रहे हैं, अगर हम उल्टा जा रहे हैं तो गेट से दूर जा रहे हैं. तो अर्थ पे maximum हम कहाँ पहुंच सकते हैं? north pole से चल के साउथ पोल पहुंच सकते हैं, साउथ पोल पहुंच के से नॉर्थ पोल पहुंच सकते हैं. सो डायरेक्शंस आर मेजर्ड विथ रेस्पेक्ट टू अ रेफरेंस पॉइंट एंड दैट रेफरेंस पॉइंट इज जियोग्राफिकल नॉर्थ और सो टू से ट्रू नॉर्थ. हियर वी आर नॉट डिस्कसिंग मैग्नेटिज्म क्योंकि हमारे वर्ल्ड में आई वॉज कमिंग टू दैट. It is gyro compass. Compass is a device which gives us direction, but it is a non-magnetic device. There is nothing of magnetism in the gyro compass. What is there in the gyro compass? Is gyroscope. It is an inertial measurement device. Inertial matlab inertia se chalta. What is that? We'll discuss all that. कंफ्यूज मत होना. सो अल्टीमेटली हमें पता करना है कि मेरा गेट किस तरफ है, मेरा नॉर्थ किस तरफ है. उधर है नॉर्थ, मैं 00 चलूंगा तो नॉर्थ पोल पहुंच जाऊंगा. अगर 090 चलूंगा तो ईस्ट पहुंच जाऊंगा. इक्वेटर पे मैं या एक लैटिट्यूड पे घूमता रहूंगा. अगर मैं यहां पे चलूं, यहां पे चलूं तो मैं नॉर्थ पोल पहुंचता हूं. कहीं पे भी रहूं और 0 डिग्री चलूं तो नॉर्थ पोल पहुंचता हूं. अगर मैं यहां से इस तरफ को चलूं तो मैं ईस्ट में जा रहा हूं. मतलब मैं इसी पैरेलल ऑफ लैटिट्यूड पे घूमता रहूंगा अगर मैं 090 चलूं तो या 270 चलूं. और अगर मैं यहाँ पे इस डायरेक्शन में चलूं, लेट अस से 135 डिग्रीज फ्रॉम दिस रेफरेंस पॉइंट, ये रेफरेंस पॉइंट है मेरा, इससे मैं यहां चलता हूं तो मैं इसके चारों तरफ ऐसे घूम, मतलब यहां से आके इधर को जाऊंगा और यहां से निकल के वापस आऊंगा. सो gyro compass is a device which works on gyroscopic inertia. Inertia to thoda bahut humne pehle suna hua hai. So gyroscope is something similar, a device which is giving circular motion. Mind you, earth is rotating about an axis which is a rotary motion. It is also acting as a gyroscope. It also has the similar properties what we are going to use in our gyro compass. क्योंकि उसमें भी एक ऑब्जेक्ट होना है और ऑब्जेक्ट वो भी एक स्पिन एक्सिस के चारों तरफ घूमेगा और हाई स्पीड पे घूमेगा. उसके चलते कुछ इनर्शिया मिलेगी और उस इनर्शिया को हम डिफाइन करेंगे.
So inertia is the tendency of the object to remain in the same state of rest or motion. Okay, very good. How much of inertia? How do we quantify? Kitna inertia? मान लीजिए एक कितना बड़ा पत्थर और एक कितना बड़ा पत्थर. Do you think the same force is required to move them? No sir, mass पे depend करेगा. Mass into acceleration. Mass पे depend कर रहा है. Okay, जो जहाज आ रही थी सी में या मान लो जमीन पे देखते हैं इजी रहेगा. उधर से साइकिल आ रही है, साइकिल वाले को आप रोकते हैं हाथ से, और एक बाइक आ रही है उसी स्पीड पे उसको रोकते हैं, और एक कार आ रही है उसी स्पीड से आप उसको रोकते हैं. सेम काइंड ऑफ फोर्स विल बी रिक्वायर्ड टू स्टॉप और डिफरेंट? डिफरेंट सर, डिफरेंट. मतलब सबकी एनर्जी अलग अलग थी. यस सर. उसका टेंडेंसी, साइकिल का टेंडेंसी, साइकिल का टेंडेंसी कम फोर्स लगाने से रुक गया, बाइक का थोड़ा ज्यादा लगा, कार का और ज्यादा लगता है, ट्रक का रोक ही नहीं पाए, वो तो सामने में पेड़ आती है, पेड़ को भी तोड़ती हुई निकल जाती है, इतना इनर्शिया उसमें. तो डिपेंड तो स्पीड पे करेगा ना, अगर साइकिल वाला भी हल्के आएगा तो हम उसे रोक लेंगे, तेज आएगा तो. चुप सुन, मैंने कहा सभी एक ही स्पीड पे आ रहे हैं, ठीक है? आपकी बात सही है कि उसी साइकिल को धीरे आ रही है तो रुक जाएगा, तेज आ रही है तो ज्यादा फोर्स लगेगा, करेक्ट? सो वेलोसिटी का भी फर्क पड़ रहा है. यस सर. लेकिन अगर एक ही स्पीड पे हो, साइकिल आए, कार आए, बाइक आए, ट्रक आए, बस आए, तो सबको रोकने के लिए फोर्स अलग अलग लग रहे हैं ना? यस सर. सब 10 किलोमीटर के स्पीड से आ रहे हैं तो उनके मास पे भी डिपेंड कर रहा है, और जैसा आपने कहा कि वेलोसिटी पे भी डिपेंड कर रहा है. तो कितना फोर्स लगाना पड़ेगा मुझको रोकने के लिए, दैट डिपेंड्स ऑन द मास ऑफ द ऑब्जेक्ट एज वेल एज द मोशन ऑफ द ऑब्जेक्ट, वेलोसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट, एंड दैट वी कॉल बाय अ नेम ऑफ मोमेंटम. इनर्शिया कैन बी मेजर्ड बाय वे ऑफ समथिंग कॉल्ड मोमेंटम इन फिजिक्स, एंड दैट सेज इट इज मास इनटू वेलोसिटी. कितना मास है और कितनी वेलोसिटी है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे m इनटू v, तो दैट गिव्स अस द मोमेंटम. हाउ मच ऑफ टेंडेंसी इट हैज गॉट टू कंटिन्यू, और कन्वर्सली सेड हाउ मच फोर्स वी विल रिक्वायर टू स्टॉप इट फ्रॉम व्हाट इट इज डूइंग. तो आपने देखा हुआ है बड़ा बड़ा जहाज, इतने मोटे मोटे रोप्स होते हैं, लेकिन जब वेदर खराब होता है तो जहाज धीरे से हिलती है, उससे में फट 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 टूटने लगता है रोप, या नहीं देखा है? हाँ सर. तो वेलोसिटी तो थोड़ी सी है जहाज की, जो हिल रहा है वो तो बहुत धीरे है, लेकिन जहाज का मास मैसिव. So the amount of momentum it is having is extremely high. और उसको रोकने के लिए रोप भी adequate नहीं हो पाता. एक तो छोड़ दो, चार चार रोप भी मिलके नहीं रोक पाते, चारों रोप को पट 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 तोड़ देता है. Why? Because there was so much of momentum, mass into velocity. सही? अभी तक बात समझ में आ रही है? यस सर. यस सर. ओके. सो हमारे पास जायरो कंपास में भी एक डिवाइस है जिसमें हम इनर्शिया यूज करते हैं, और इनर्शिया क्या कहता है कि जो वो कर रहा है वो करता रहेगा जब तक कि फोर्स ना लगाइए, वो वैसे का वैसे ही उसी स्टेट में रहेगा. सीधा चल रहा है तो वैसे ही चलता जाएगा, अगर स्टॉप पे है, रेस्ट है तो रेस्ट में रहेगा, अगर घूम रहा है तो घूमता रहेगा. सही बात. सो दिस इज व्हाट इज इनर्शिया.
Now, for the compass, within the compass, there is a device, as we said, called gyroscope. Gyroscope is nothing but a rotor, a disc, which is free to rotate about an axis. मतलब एक जैसे एकदम व्हील सोचो, गाड़ी का चक्का सोचो, गाड़ी का चक्का है और वो एक्सल पे घूम सकता है. सो दैट इज अ जायरोस्कोप, एन ऑब्जेक्ट, अ डिस्क काइंड ऑफ थिंग विच इज फ्री टू रोटेट अबाउट एन एक्सिस इज अ जायरोस्कोप. सो एक तरीके से देखा जाए तो हमारा पंखा जो है वो है जायरोस्कोप. क्यों? क्योंकि वो छत पे है और एक डिस्क घूमती रहती है जिसमें प्लेट लगा दी हमने. सो वो जायरोस्कोप है एक तरीके का. अभी हमने जायरोस्कोप ही बोला है. ओके सर. ओके, फ्री जायरोस्कोप नहीं बोला है. जहाज में जो आपने देखा वो फ्री जायरोस्कोप ही घूम सकती थी, ये फ्री नहीं है. ठीक जी सर जी. तो अभी मैंने आपको सिर्फ जायरोस्कोप बोला जिसमें एक डिस्क है और डिस्क जो है वो स्पिन एक्सिस पे घूम सकता है, समथिंग लाइक दिस. ये स्पिन एक्सिस है, स्पिन एक्सिस है, उस पे एक रोटर है लगा हुआ, ये रोटर लगा हुआ है एंड इट कैन रोटेट अबाउट दिस. दिस इज अ जायरोस्कोप. अगर इसको हमने यहां से टांग दिया तो ये पंखा है, पंखा है ना? यस सर. यस यस. लेकिन यहाँ पे हमने इसको छत पे बांध रखा है कि नहीं? यस सर. बट ये रुक क्यों नहीं रहा सर? थप्पड़ खाओगे. इनर्शिया. क्या इनर्शिया क्या होती है? वो तो ठीक है सर, बट इतना मोशन कर रहा है ये, इसको रेजिस्टेंस भी तो लग रहा है सर, हवा का रेजिस्टेंस, इसको रुकना भी तो चाहिए. बेयरिंग अच्छे हैं. रुकना चाहिए तो रुकेगा ना. जो रेजिस्टेंस लग रहा है वो उसके इनर्शिया से बहुत कम है. जो अप्लाइड फोर्स है वो बहुत ज्यादा है ना. नहीं, इसका अपना मास है और एक एंगुलर वेलोसिटी है. हाँ, तो जो अप्लाइड फोर्स किया ना आपने, वो भी तो एक अच्छे मतलब ज्यादा फोर्स लगाया ना, इसीलिए इतनी देर तक घूम रहा है ना. वो फोर्स जो लगाया उससे आरपीएम मिल गई ना. हाँ, आरपीएम मिल गई तो अब एक वेलोसिटी पे चल रहा है ना. हाँ, चल रहा है. यस सर. तो दो ही फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा ना. तो अगर कम फोर्स लगाते तो कम आरपीएम पे घूम रहा है और लो रुक गई. मास तो वही है, मास वही है. अब अगर हमने वही तो बोल रहा था सर, जो आपने फोर्स लगाया है ना वो पहले ज्यादा लगाया था, इसलिए वो ज्यादा देर तक घूम रहा था. ध्यान से सुनो, फोर्स लगा दिया, फोर्स का रिजल्ट क्या रहा? जो फोर्स लगाया वो उसका रिजल्ट क्या रहा? घूम गई उसको एंगुलर इनर्शिया सर. घूम गया ना. यस तो सर. कितना स्पीड घूमा? अगर ज्यादा स्पीड घूम रहा है, मान लो मैंने आपको दिखाया नहीं कि मैं फोर्स लगा रहा हूं और अभी आपने नहीं देखा, अब देख रहे हो, तो फोर्स लगाया कि ये घूम रहा है इसलिए घूम रहा था पहले से? तो घूम रहा है सर. तो उसी के चलते घूमता जा रहा है ना. वेलोसिटी जितनी है, अगर इसको हमने थोड़ा सा घुमाया होता तो रुक गया ना तुरंत. हाँ सर. तो वेलोसिटी कम थी, मास तो उतना ही है, एंगुलर वेलोसिटी कम थी तो मोमेंटम कम था, लो रुक गया. लेकिन यही मोमेंटम ज्यादा होगी अगर ये हाई वेलोसिटी पे घूम रहा है, तो अगेन मास इनटू वेलोसिटी, वो टेंडेंसी टू कंटिन्यू डूइंग व्हाट इट वाज डूइंग हैज गॉट मोर टेंडेंसी हाई वेलोसिटी. साइकिल आ रही है, धीरे धीरे आ रही है, आपने हाथ रखा तो रुक गई, और वही साइकिल तेज से आ रहा है, आप उसको रोकने जाते हो तो आपको भी धक्का लगता है, पीछे फेंका जाते हो. तो वेलोसिटी पे डिपेंड कर रहा है ना कि हाउ मच फोर्स इज रिक्वायर्ड.
यस सर, ये घूमता ही जा रहा है इसलिए कि बेयरिंग का जो फोर्स है, रिफ्रैक्शन है, वो मिनिमाइज किया हमने बॉल बेयरिंग डाल, ठीक ना। तो दिस इज बेसिकली अ जायरोस्कोप विच कंसिस्ट ऑफ अ रोटर इन द फॉर्म ऑफ डिस्क ऑफ कंसिडरेबल हेवी मास विच इज सस्पेंडेड अबाउट एन एक्सेस विच इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ द एक्सेस, इसके परपेंडिकुलर है। दिस इज द स्पिन एक्सेस and this is the rotor. When it is rotated, it has got gyroscopic inertia. That means it has a tendency to continue moving and rotating about the axis. It is doing so more because the friction forces are reduced by using ball bearing at the center. But nonetheless, it is stopping. So, if I rotate it with high speed, it will continue to rotate for longer period. If I give it a high kind of angular velocity, very high, it will continue to rotate like that itself for longer period. सर ये मूव कर रहा है अभी। हाँ जी, आवाज नहीं सुनाई पड़ रही। पता नहीं सर, फोटो में तो स्टडी दिख रहा है। वो इतना फास्ट देखता है तो स्टेडी तो दिखेगा ही। तो रोक रहा हूं, एक्स्ट्रा फोर्स लगाया तो जल्दी रुकी कि नहीं? यस सर। सो दिस इज बेसिकली अ जायरोस्कोप। नाउ व्हेन वी वांट टू यूज इट एज अ In the gyro compass, only this gyroscope is not used, but what is used is free gyroscope. This free gyroscope will be free to move in any direction. किसी भी तरीके से रख सकते। So rotor रहेगी, axis रहेगा, but इसको हमें एक system में डालना पड़ता है ताकि ये किसी तरीके से भी घूम सके। So how do we do that? For that, we use a system of rings. We use a system of rings called gimbals. So gimbals hota hai, jisse hum isko ek gyroscope ko free gyroscope bana. So what we do, this gyroscope, the rotor and the spin axis is suspended within a system of rings which allows the rotor to assume any kind of direction, and for that we have a free gyroscope like this. The rotor is suspended between a system of rings. Both are perpendicular to each other. The spin axis is suspended here. This ring is suspended at 90 degree away from here at this point, and then this is suspended at 90 degree away from here. So now the gyroscope is a free gyroscope. क्यों? क्योंकि spin axis ऐसे भी घूम सकता है और ऐसे भी घूम सकता है. It can move in any direction. It can acquire this direction or this direction or this or this or this or this. Anywhere it can obtain any kind of orientation. वो किधर को भी देख सकता है, horizontal plane में इधर इधर इधर, या कहीं भी देख सकता है ऊपर नीचे.
So right now it is looking straight at you. Now it is looking at over your head. Now it is looking towards your feet. Now it is looking directly into the ground. Now it is looking towards me. और ऐसे ही अभी ये शिवम को देख रहा है, शिवम राजकमल को, अब ये प्रखर को देख रहा है, अब दीपक को देख रहा है, ये अंकित को देख रहा है, अभी उधर किसी को और को देख रहा है, इधर मुझको देख रहा है. So it can have any orientation in a horizontal plane. ये horizontal plane है या नहीं? Yes sir. Horizontal plane ये है. और ये vertical plane. So it can assume any direction in horizontal and vertical plane. It is now a free gyroscope. But remember that with the free gyroscope, there was this tendency of inertia that it will do what it was doing. It will not change its state. तो अगर मान लीजिए मैं इसको घुमा दूं ऐसा और इस स्टेटस में छोड़ दूं तो ये ऐसे ही रहना चाहेगा नहीं या ऐसे ऐसे घूमना चाहेगा? अगर इसको घुमा दिया तो इसी स्टैंडर्ड पे घूमता रहेगा या नहीं? यस सर. सर वीडियो थोड़ा सा कट रहा था सर, एक बार फिर से प्लीज बता दीजिए. क्या बता दूं प्लीज सर? ये फ्री जायरोस्कोप वाला सर कॉन्सेप्ट थोड़ा क्लियर नहीं हुआ. ओके व्हाट आई सेड, ये जायरोस्कोप तो समझ गए, एक रोटर होती है व्हील. यस सर. और स्पिन एक्सिस होता है. यस सर, ये समझ में आया सर. इसको हमने एक सिस्टम ऑफ रिंग्स कॉल्ड गिम्बल्स, GIMBAL, इट इज सस्पेंडेड. द रोटर विद स्पिन एक्सिस इज सस्पेंडेड विद इन अ सिस्टम ऑफ रिंग्स. एक रिंग इनर गिम्बल, आउटर रिंग outer gimbal and the base known as phantom. Okay sir. Okay. So because of the system of rings, now the rotor can be rotating in any direction, can assume any kind of orientation. Kahin pe bhi ja sakta hai. Kahin pe bhi, kisi bhi angle pe rah sakta hai, kahin bhi rah sakta hai. It is I'm keeping it on the hand and it can assume any direction. Not restricted, it is free in space, correct? Yes, sir. So this is a free gyroscope. What are the parts? We have rotor, we have spin axis, we have gimbals, inner gimbal, we have outer gimbal, and there is a base called phantom. Inside here, there are ball bearings which provide least amount of friction so that the RPM when it is rotated at high speed is not restricted or restricted to a minimum. Ball bearing se hum iska friction kam kar. So right now what we have is the free gyroscope.